भैरव बाबा के दर्शन करने के लिए। कहते हैं अगर केदारनाथ जी के आप दर्शन करते हैं और भैरव बाबा के नहीं करते हैं तो ये यात्रा संपूर्ण नहीं मानी जाती। आइए चलते हैं भैरव बाबा के दर्शन करने। ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं, वो रहे हमारे बाबा भोले। ये है भैरव बाबा का ट्रैक जो 1 किलोमीटर का है। हर हर महादेव, जय बटुक भैरव।